अपने नाम की ध्वनि में प्रवेश करें। शिव जी ने जो ध्यान सूत्र दिए हैं उनमें से एक यह भी है, अपने नाम का उच्चारण करते रहिए और उसको पूरे शरीर में महसूस होने दीजिए। नाम हमारे रूप की गहराई में प्रविष्ट है। फिर सभी को अपना नाम सबसे अच्छा लगता है। भगवान का नाम ही अच्छा लगे यह तो दुर्लभ है। भगवान का नाम स्थायी है, हमारे नाम अस्थायी है। हर जन्म में बदल जाते हैं, फिर भी जिस जन्म में जो नाम हो वह हृदय के गहरे में तो प्रवेश ही जाता है। इसलिए मंत्र जप की तरह उसका उपयोग करके ध्यानस्थ हुआ जा सकता है। कुछ लोग कहते हैं भगवान के नाम के जप में मन नहीं लगता, तो वे जबरदस्ती नाम लेते हैं। इससे संघर्ष होता है। किसी को भी उसके खुद के नाम जप की सलाह दी जाती है तो उसे संघर्ष नहीं करना पड़ता। वह जप करता को अच्छा भी लगता है। आदमी को संशय हो सकता है कि भगवान के नाम की तरह अपना नाम जपना ठीक न होगा, लेकिन शिव स्वयं यह ध्यान बता रहे हैं। शिव ईश्वर है और जीवात्मा ईश्वर का अंश है। ईश्वर का नाम प्रभावपूर्ण हो सकता है तो ईश्वर अंश का क्यों नहीं। पहले सबके नाम भगवान के नाम पर रखे जाते थे। जैसे एक व्यक्ति का नाम गोपाल है तो यह नाम भगवान का भी है और खुद का भी यही नाम है, तो इसका उच्चारण, इसका जप अच्छा लगेगा। यह अच्छा लगना आधार है। मन को स्थिर करना साधना का लक्ष्य होता है और मन स्थिर होता ही तभी है जब उसे अच्छा लगे। अपना नाम सबको अच्छा लगता ही है, इसलिए अपना नाम जब चित्त के स्थिर होने में सहायक हो जाता है। भगवान का नाम रखा गया है तो वह एक पंथ दो काज की तरह है। मुझे एक सज्जन मिले थे, उनका नाम था परमात्मा से। नाम तो कई प्रकार के मिल सकते हैं, बड़े विचित्र, बड़े अटपटे। गाँवों में चले जाइए, यह नाम तो फिर भी ठीक है। अब वे सज्जन निरंतर परमात्मा परमात्मा जपते हैं या जोर से बोलते हैं तो उसकी ध्वनि का अनुभव पूरे शरीर में होता है। यह एकाग्र होने में बड़ी मदद करता है। मन का भटकना ही तो दुखदायी है। अर्जुन ने यह समस्या बताई तो श्री कृष्ण ने अभ्यास तथा वैराग्य का उपाय बताया। स्वनाम जप में वैराग्य संघर्ष रूप होने के बजाय अनुकूल रूप धारण करता है। मन को जो अच्छा लगे वह अच्छा है तथा हितकर भी। यदि उसे परमात्मा की दिशा की ओर मोड़ा जा सके तब राग द्वेष की समस्या भी नहीं। किसी और का नाम लेने पर पसंद नापसंद की समस्या हावी हो सकती है। स्वनाम उच्चारण अभ्यास कर उसमें मन को डुबाने में कोई समस्या नहीं होती। न यह अभ्यास किसी और को नुकसान पहुंचाता है। सभी साधनाएं अपना कल्याण करने के लिए ही तो है। तो अपने स्वयं के नाम का प्रयोग, अपने नाम की ध्वनि में प्रवेश, यह मन को भटकने से रोकने का बड़ा प्रभावशाली और सुखद उपाय है। यह ध्यान मग्न कर सकता है।